स्वागत है आप सभी का टेक्निकल मोटिवेशन के एक नए वीडियो में। आज इस वीडियो में अनबॉक्सिंग करते हैं इस OnePlus 7T की रिटेल यूनिट की। जब आप इसको अमेजोन पे ऑर्डर करके मंगवाते हैं तो आपको कुछ एक्स्ट्रा ये बॉक्स मिलता है और यहाँ पे बॉक्स में हम लोग देखते हैं तो आपको काफी सारे फीचर्स दिए हुए हैं पीछे की तरफ भी। यहाँ पे अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। ओपन का स्टिकर दिया हुआ है जिसको मैं हटा देता हूँ और फटाफट से इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं कि बॉक्स में अपने को क्या क्या कंटेंट मिलता है। तो यहाँ पे फ़ोन की अनबॉक्सिंग वेरी सिंपल, आपको जस्ट ओपन स्टिकर हटाना और यहाँ पे हम देखते हैं तो बॉक्स में आपको सबसे पहले दिया हुआ एक बड़ा सा कवर, बड़ा ये रेड कलर का बॉक्स मिलता है और यहाँ पे अपने को सबसे पहले दिया गया एक इन्विटेशन लेटर। इन्विटेशन लेटर के अलावा अगर देखते हैं तो यहाँ पे अपने को OnePlus का स्टिकर मिल जाता है, कुछ पेपर वर्क वगैरह, यूजर मैनुअल वगैरह, आपको कुछ गाइडेंस वगैरह यहाँ पे दिए गए हैं। तो इन सबको रख देते हैं एक बार के लिए साइड में। बाकी देखते हैं अपना मेन स्मार्टफोन जो कि है अपना OnePlus 7T और यहाँ पे इसको मैं निकाल लेता हूँ फटाफट से इसके रेपर से बाहर। और यहाँ पे अगर आप इसका फर्स्ट लुक देखते हैं तो यहाँ पे ये ब्लू कलर वेरिएंट मैंने मंगवाया और काफ़ी अल्टीमेट, काफ़ी शानदार आपको लुक वाइज स्मार्टफोन मिलता है। प्रीमियम डिज़ाइन आपको काफ़ी अच्छा मिल जाता है। एक बार के लिए मैं इसको ऑन कर देता हूँ। बाकी देख लेते हैं बॉक्स में क्या क्या चीज़ें है और इसका पूरा अपन डिटेल में रिव्यू देखेंगे कि क्या क्या इसमें मिल जाता है। अब यहाँ पे अगर देखते हैं तो एक दिया हुआ ये कवर जिसको मैं हटा देता हूँ और कवर हटाने के बाद आपको सबसे पहले यहाँ पे बहुत शानदार चीज़ एक मिल जाती है जो कि है इसका वॉप चार्जर, जो कि आपको वॉप 30T चार्जर इसमें सपोर्ट मिलता है। 30 मिनट में आपका चार्ज हो जाता है 70% स्मार्टफोन। आपको 5 वोल्ट 2 एम्पियर और 5 वोल्ट 6 एम्पियर के साथ यहाँ पे ये चार्जर मिलता है जो कि आप इसको चार्ज कर पाएंगे इसकी 3800 mAh बैटरी को आराम से। यहाँ पे अपना सिम इजेक्टर पिन दिया हुआ है, सिम इजेक्टर टूल इस कवर के अंदर साथ आता है। तो यहाँ पे मैं इसको बाहर निकाल लेता हूँ एक बार के लिए ताकि अपने को पता चल जाए कि इसमें डेडिकेटेड SD कार्ड स्लॉट है कि क्या मिलता है। यहाँ पे देखेंगे तो एक काफ़ी अच्छा क्वालिटी का ट्रांसपेरेंट एक बैक केस दिया हुआ है, बैक कवर आपको मिल जाता है। और यहाँ पे बहुत ही बढ़िया क्वालिटी के आपको, जो कि अब सबको पता है, आपको USB Type-C यहाँ पे ये चार्जिंग केबल मिलती है। तो 3800 mAh बैटरी मिलती है, उसको आप फास्ट चार्ज कर पाएंगे इसमें काफ़ी अच्छे से। बाकी बॉक्स में कुछ और नहीं दिया गया है। अब यहाँ पे देखते हैं फोन का सेटअप फटाफट से मैं कंप्लीट कर लेता हूँ ताकि अपने को जल्दी से पता चल जाए, इसका फर्स्ट लुक देखने को मिले और यहाँ पे इसमें क्या क्या देखने को मिलता है। तो फटाफट से मैं इसका सेटअप कंप्लीट कर लेता हूँ यहाँ पे। तो फ्रेंड्स, फोन का सेटअप यहाँ पे कंप्लीट हो गया और सेटअप कंप्लीट होने के बाद अगर आप इसका फर्स्ट लुक देखेंगे तो डिस्प्ले काफी शानदार है, एक अल्टीमेट डिस्प्ले मिलता है आपको। सबसे पहले मैं यहाँ पे इसका फिजिकल ओवरव्यू आपको दे देता हूँ। डिस्प्ले की बात करें तो यहाँ पे सबसे पहले 6.55 इंच का फ्लूइड एमोलेड डिस्प्ले आपको मिलता है जो कि 19 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट और HDR10+ टेक्नोलॉजी के साथ आपको काफी कमाल का स्मूथ एक्सपीरियंस इसमें होने वाला है। इसके अलावा आप HDR प्लेबैक कर सकते हैं, फिर चाहे नेटफ्लिक्स वगैरह आप चलाते हो या कुछ और आप अमेजन प्राइम वगैरह पे वीडियो वगैरह देखते हो तो आपको जो वीडियो है, गेमिंग वगैरह का है, सब कुछ शानदार यहाँ पे एक्सपीरियंस होने वाला है। HDR कंटेंट आप स्ट्रीम कर सकते हैं। इसके अलावा ड्यूल स्टीरियो स्पीकर और डोल्बी एटमॉस जैसे फीचर आपको मिलते हैं। तो यहाँ पे आपका एक्सपीरियंस काफी कमाल का होने वाला है। और ये डिस्प्ले की अगर आप बात करें तो यहाँ पे डिस्प्ले देखेंगे तो आपको काफी कमाल का, मतलब स्क्रीन टू बॉडी रेशियो आपको काफी ज्यादा मिलता है। यहाँ पे ऑलमोस्ट बेजललेस डिस्प्ले आपको मिलता है। थोड़ा सा यहाँ पे एक छोटा सा आपको नोज दिया गया है, लेकिन यहाँ पे अगर आप बेजललेस फोन आपको मिलता है देखेंगे तो चिन भी इसमें काफी पतला है, मतलब आपको फुल व्यू एक डिस्प्ले मिल जाता है इसमें। तो यहाँ पे स्क्रीन टू बॉडी रेशियो इसका काफी अच्छा है। इसके अलावा बात करें तो आपको इसमें डिस्प्ले पे ही इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर ये दिया गया है और फेस अनलॉक भी मैंने इनरोल कर रखा है। तो यहाँ पे आपको ये चेक करा देता हूँ। फेस सामने, अभी तो फेस से अनलॉक हो रहा है, मैं इसको ऐसे आपको चेक कराता हूँ ताकि आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर का पता चले। काफ़ी फास्ट है, यहाँ पे आप देखेंगे तो इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर इसका काफ़ी फास्ट है, आप देख सकते हैं। इसके अलावा फेस अनलॉक देखेंगे तो यहाँ पे जस्ट आपको टच करना और यहाँ पे आप देखिए कितना अच्छे से आपको फीडबैक मिल रहा है, कितना रिस्पॉन्सिव है यहाँ पे। तो आपको जो इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस अनलॉक काफ़ी शानदार इसमें मिल जाता है। यहाँ पे आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3D प्रोटेक्शन आपको मिलता है। तो अगर देखें ऊपर की तरफ यहाँ पे आपको एक 16 मेगापिक्सल का ये नोच जो मिलता है, यहाँ पे आपको 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा दिया गया है। तो यहाँ पे आपको ये आप इसका अपर्चर है वो f2.0 मिलता है और यहाँ पे ये आपको सोनी IMX471 सेंसर वाला कैमरा मिलता है। तो डिटेल में कैमरा रिव्यू में हम लोग बात करेंगे। यहाँ पे ये कैमरा से आप 4K वीडियो भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसके अलावा ऊपर की तरफ अगर देखेंगे तो सेकेंडरी नॉइज कैंसिलेशन यहाँ पे माइक दिया हुआ है। नीचे की तरफ हम देखते हैं तो यहाँ पे अपने को मिलता है एक USB Type-C चार्जिंग पोर्ट, स्पीकर ग्रिल और अपना सिम ट्रे मिलता है और माइक मिलता है। तो सिम ट्रे को इस सिम इजेक्टर टूल की मदद से हम निकालते हैं बाहर और चेक करते हैं कि डेडिकेटेड SD कार्ड स्लॉट है या नैनो सिम स्लॉट है। तो अपने को यहाँ पे मिलता है, इसमें नैनो सिम स्लॉट आपको मिलता है।
आपको डेडिकेटेड SD कार्ड स्लॉट नहीं मिलता। यहाँ पे आप दोनों तरफ इसमें सिम यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं, इधर से आपको तो आप ड्यूल नैनो सिम इसमें इंसर्ट कर पाएंगे। लेफ्ट साइड में हम देखते हैं तो यहाँ पे अपने को मिलता है वॉल्यूम अप एंड डाउन की बटन, वॉल्यूम रोकर्स मिल जाते हैं। सेकेंडरी नॉइज कैंसिलेशन माइक ऊपर की तरफ दिया है। राइट साइड में हम देखेंगे तो यहाँ पे अलर्ट स्लाइडर ये दिया गया है कि आपको अलर्ट स्लाइडर बटन मिल जाता है, तो काफ़ी यूजफुल रहेगा, आपको काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस इसमें होने वाला है। अब अगर बात करें तो यहाँ पे एक पावर ऑन ऑफ बटन भी दिया गया राइट साइड में ही। और हम लोग देखते हैं पीछे से इसका लुक तो काफ़ी अल्टीमेट शानदार लुक अपने को मिलता है। बैक मटेरियल बात करें तो 3D कॉर्निंग ग्लास प्रोटेक्शन साथ ये आता है और मेट ग्लास डिजाइन के साथ ये प्रीमियम लुक आपको देता है, काफ़ी अल्ट्रा प्रीमियम लुक एंड फील प्रोवाइड कराता है ये। तो अगर देखते तो लुक वाइज फोन काफ़ी शानदार और प्रीमियम लगता है पीछे से। और यहाँ पे वन प्लस का ब्रांडिंग दिया गया है, यहाँ पे वन प्लस का एक लोगो दिया है और अपना यहाँ पे मिलता है एक ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप, जहाँ पे 48 मेगापिक्सल का आपको सोनी IMX 5.6 सेंसर वाला मेन कैमरा मिलता है, जिसका अपर्चर एक लार्ज अपर्चर है, f1.6 अपर्चर के साथ आपको मिलता है। 12 मेगापिक्सल का टेलीफोटो और 16 मेगापिक्सल का आपको अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा भी मिल जाता है। तो कैमरा वगैरह की डिटेल में बात करेंगे, ये फिजिकल ओवरव्यू मैंने आपको इस स्मार्टफोन का दिया। अब यहाँ पे चलते हैं इसके सेटिंग मेन्यू में और अबाउट फोन सेक्शन में जाते हैं और पता करते हैं कि इसके इन्फॉर्मेशन और क्या क्या अपने को इसमें फीचर्स वगैरह दिए गए हैं। तो यहाँ पे आगे हम अबाउट फोन सेक्शन में यहाँ पे आप देखेंगे तो क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन 855 प्लस आपको यहाँ पे प्रोसेसर मिलता है। तो भाई परफॉर्मेंस गेमिंग वगैरह कुछ भी करो, हाई ग्राफिक्स पे वीडियो गेमिंग, मल्टीटास्किंग कुछ भी आप करोगे तो आपको काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस मिलेगी। 8GB रैम और 128GB वाला वेरियंट है, इसमें आपको 256GB स्टोरेज भी मिलता है। UFS 3.0 स्टोरेज मिलेगा और LPDDR4X रैम आपको मिल जाता है। 19 हर्ट्ज फ्लूइड एमोलेड आपको 6.55 इंच का ये डिस्प्ले का यहाँ पे कुछ स्पेक्स दिए गए और कैमरा के भी यहाँ पे दिए गए है। यहाँ पे डिवाइस नेम OnePlus 70 लिखा गया है। एंड्रॉइड वर्जन आपको 10 मिलता है, तो आप यहाँ पे आपको आउट ऑफ द बॉक्स एंड्रॉइड 10 मिल जाएगा। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है कि आपको यहाँ पे कोई भी अपडेट वगैरह की ज़रूरत नहीं है अभी फिलहाल। और यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको एंड्रॉइड 10 आउट ऑफ द बॉक्स मिल जाता है। तो लेटेस्ट फीचर्स का हम लोग यहाँ पे वीडियोज़ का ज़रूर बनाएंगे, तब तक के लिए बाकी बात करते हैं इस फ़ोन के बारे में। इसके अलावा इस फ़ोन की अगर बात करें तो रैम एंड स्टोरेज आपको काफ़ी अच्छा मिल जाता है। और यहाँ पे आप चलते हैं भाई इसकी बैटरी एमएच की बात करें तो 3800 mAh बैटरी मिलती है, जिसको आप चार्ज कर पाएंगे इस चार्जर से, जहाँ पे हम चार्जिंग टेस्ट का वीडियो भी जल्दी बनाएंगे। तो 30 मिनट में आपका 70% कंपनी बोलती है चार्ज हो जाता है। अब यहाँ पे प्रोसेसर की वगैरह की बात हो गई। कैमरा का यहाँ पे हम ओपन करते हैं और देखते हैं फर्स्ट लुक में कैसा लगता है। तो यहाँ पे कैमरा अगर आप देखेंगे तो फर्स्ट लुक में काफ़ी शानदार मिलता है। यहाँ पे 1x 2x जैसे आपको फीचर तो मिलेंगे ही, और आपको 2x यहाँ पे ऑप्टिकल जूम भी इसमें मिलता है। तो यहाँ पे हम वाइड एंगल वगैरह भी मिलते हैं, उसका डिटेल में रिव्यू बनाएंगे। वीडियो यहाँ पे चेक करते हैं सेटिंग कितने तक रिकॉर्ड करते हैं। तो 1080p दिया है, 4K आप रिकॉर्ड कर सकते हैं और 4K 60 fps पे भी यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है। इसके अलावा पोर्ट्रेट मोड वगैरह, नाइट स्केप वगैरह के हम डिटेल में सैंपल आपको ज़रूर दिखाएंगे। अभी के लिए कैमरा के कुछ सैंपल आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये थे इसके कैमरा के कुछ सैंपल। और कैमरा की अगर और बात करें तो आपको OIS और EIS आपको मिल जाता है, तो वीडियो स्टेबलाइजेशन आपको मिल जाएगा। बहुत सारी कमाल के इसमें फीचर्स मिलते हैं, डिटेल में रिव्यू वीडियो में आपको जरूर बताऊंगा। अभी के लिए फ़ोन आपको जो 8GB रैम वाला वेरिएंट है 128GB स्टोरेज के साथ, वो आपको 38,000 में मिलता है और इसका 8/256 वाला वेरिएंट आपको 40,000 रुपये में मिल जाता है। तो यहाँ पे आपको जो भी वेरिएंट खरीदना हो, अभी 2,000 रुपये का डिस्काउंट है SBI पे। और अगर आपको ये फ़ोन खरीदना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में यहाँ पे दिया गया है, वहाँ से आप खरीद सकते हैं। 2,000 डिस्काउंट के साथ आपको मिल जाएगा SBI का, अगर आप डेबिट कार्ड वगैरह यूज़ करते हैं तो आई होप फ्रेंड आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। इस फोन से रिलेटेड आप क्या चाहते हैं प्लीज़ कमेंट करके बताइए कौन सा वीडियो बनाना है। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना और चैनल पे बने रहिएगा, क्योंकि यहाँ पे इसके चार्जिंग टेस्ट, बैटरी ड्रेन, कैमरा वगैरह फुल रिव्यू वीडियो सब कुछ यहाँ पे आने वाला है। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। थैंक्स फॉर वॉचिंग, थैंक यू वेरी मच।